भाई ये छोटी सी बच्ची क्या नसीब लेके पैदा हुई है। भाई इस बच्ची को एरोप्लेन में पैदा होने के लिए लाइफ टाइम फ्री टिकट मिला है। भाई हुआ क्या था कि एक फ्लाइट थी इजिप्ट एयरलाइंस की, जो कि भाई इजिप्ट से लंदन जा रही थी, और भाई उसमें एक 26 साल की प्रेग्नेंट वुमेन थी यमन देश की। भाई जब वो प्लेन हवा में पहुंच जाता है तभी उस औरत को लेबर पेन होना चालू हो जाता है, और भाई तुरंत इमरजेंसी के लिए भाई उस प्लेन को जर्मनी की तरफ मोड़ा जाता है। पर भाई लैंड होने से पहले ही वो औरत एक बच्चे को जन्म देती है, जिसके पीछे भाई कैबिन क्रू और कुछ डॉक्टर्स मदद करते हैं। बाद में भाई इजिप्ट एयरलाइन एक घोषणा करती है कि उस बच्चे की लाइफ टाइम फ्री टिकट है जब भी वो इजिप्ट एयरलाइन में ट्रेवल करेगी।